हेलो वेलकम गाइस, आप देख रहे हैं टेकपाल। मैं हूं आपका होस्ट उत्कर्ष। और अगर आप अपने लिए ढूंढ रहे हैं एक चीप बजट ब्लूटूथ वायरलेस हेडसेट, तो फिर आज मैं इस वीडियो में आप ही के लिए अनबॉक्सिंग करने वाला हूं आईबॉल ग्लिंट BT06 बजट ब्लूटूथ हेडसेट का। यहाँ पर ये हेडसेट लुक वाइज बाकी किसी भी हेडफोन से थोड़े से अलग होंगे, और यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर ये हेडसेट आखिर होने कैसे वाले हैं। बिकॉज इस वीडियो में मैं इन हेडसेट की अनबॉक्सिंग ही नहीं करने वाला हूँ, साथ ही में मैं इसका एक साउंड क्वालिटी का टेस्ट भी दूंगा और इसका एक छोटा सा रिव्यू भी दूंगा, और आपको एंड में बताऊंगी क्या आपको इसको खरीदना कंसिडर करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो फिर आप इस पूरे वीडियो को शुरुआत से लेकर आखिरी तक जरूर देखते रहेगा, लेकिन उससे पहले नीचे दी गई सब्सक्राइब की बटन जरूर दबा देना, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आप मेरे चैनल से आगे आने वाला कोई भी वीडियो मिस न कर सकें। सो लेट्स स्टार्ट। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये रहा हमारे पास पैकेज जो आया हुआ है Amazon.in से हमारे आईबॉल ग्लिंट BT06 ब्लूटूथ हेडफोन्स का। तो और यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से इसको पैक करके दिया हुआ है, पूरा पूरा कार्टून है पैक है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ, आपको दिखा दूँ कैसे हमको बॉक्स के अंदर हमारे कंटेंट देखने को मिलने वाले हैं। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं, अब मैंने इस बॉक्स को निकाल लिया। फिर हमको पैकेज के अंदर और कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, पूरा पूरा खाली है। और फिर यहाँ पर अब हमको देखने को मिलेगा हमारे BT06 आईबॉल ग्लिंट का बॉक्स। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये रहा हमारे पास बॉक्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा पूरा ब्लैक कलर में, ऊपर लिखा हुआ है ग्लिंट BT06, नीचे लिखा हुआ है आईबॉल क्लैरिटी हेडसेट, उसके ऊपर करीना कपूर की पिक्चर है। उसके बाजू में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे इसके कुछ और फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस। और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर यहाँ पर बना हुआ है हमारा आईबॉल ग्लिंट BT06 हेडफोन। और फिर यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है रिदमिक LED लाइट्स इन ईच ईयर कप। और फिर यहाँ पर साइड में भी वहीं पर लिखा हुआ है BT06 आईबॉल ग्लिंट, उसके नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है क्लैरिटी हेडसेट, रिदमिक LED लाइट्स। और फिर उसके और फिर इस बॉक्स के पीछे की तरफ हमको यहाँ पर इसके और कुछ स्पेसिफिकेशंस, फीचर्स और डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे यहाँ पर एक स्लिप चिपकी हुई है, जहाँ पर आपको इस हेडसेट की प्राइस जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, और फिर इसका कुछ और मॉडल नंबर वगैरह भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर इसके तो फिर यहाँ पर इसके बॉक्स के ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है 2200 कुछ यहाँ पर इसकी रेट है, जबकि मैंने इसको ऑर्डर किया है करीबन 1200 का, और आपको अमेजोन में करीबन 1200 से लेकर 1500 का मिल जाएगा। इसकी बेस्ट बैंक लिंक जो होगी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पर हमको सबसे पहले चीज़ इस बॉक्स के अंदर देखने को मिलेगी हमारे ग्लिंट BT06 हेडसेट। उसके अलावा हमको इस बॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा एक पाउच, और फिर उसके अलावा हमको इस बॉक्स के अंदर और कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। बॉक्स बिल्कुल खाली हो गया है। अब यहाँ पर जब मैं बात करता हूँ इस पाउच के अंदर के कंटेंट की, तो फिर आप देख सकते हैं इस पाउच को मैं ओपन करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर इस पाउच के अंदर हमको और क्या क्या देखने को मिलेगा। तो फिर पहली चीज़ हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी एक 3.5mm ऑडियो जैक, मतलब 2-वे जैक जिसको आप कह सकते हैं, ऑक्स केबल। यहाँ पर गोल्ड प्लेटेड यहाँ पर जैक आपको देखने को मिलेगा, मतलब काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, और यहाँ पर लेंथ भी आपको करीबन 1 मीटर की देखने को मिल जाएगी। उसके बाद हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एक USB टाइप A टू USB, माफ़ कीजिएगा, USB टाइप A टू माइक्रो USB केबल, जिससे आप अपने हेडसेट को चार्ज करेंगे। उसके बाद फिर हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा मैनुअल, या फिर आप इसको कह सकते हैं क्विक स्टार्ट गाइड, जिसके इसके अंदर आपको इस हेडसेट की कुछ और फीचर्स और आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बबल रैप के अंदर हमको देखने को मिलेगा हमारे ग्लिंट BT06 ब्लूटूथ हेडफोन। तो मैं बात करता हूँ इस हेडसेट की, तो फिर फर्स्ट लुक अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट लुक काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम निकल के आता है, जिसका आप देख सकते हैं पूरा पूरा ब्लैक कलर में ईच ईयर कप में, जैसे कि मैंने कहा रिदमिक LED लाइट्स है, और यहाँ पर ये ब्लिंक करना शुरू हो जाएगी जैसे इसमें म्यूजिक प्ले होता है। काफ़ी अच्छा और काफ़ी प्रीमियम इसका फर्स्ट लुक निकल के आता है। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फिर ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा काफ़ी सॉफ्ट कुशन, और यहाँ पर जो है दोनों साइड में लिस्ट है, लेफ्ट और राइट का यहाँ पर इंडिकेशन है। आप इस ब्लूटूथ हेडफोन को मतलब कम बड़ा और छोटा भी कर सकते हैं अपने हेड के साइज़ के हिसाब से, फोल्ड भी हो सकते हैं, तो मतलब काफ़ी कॉम्पैक्ट भी हो सकता है, आप इसको कैरी भी काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। ईयर कप में जो कुशन्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, मतलब आपकी ईयर को बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा, और साथ ही हम इसको काफ़ी लॉन्ग टाइम तक यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पर लेफ्ट वाली ईयर कप में सारे जो भी आपके फंक्शंस वाले बटन्स हैं वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पहला बटन देखने को मिलेगा M का, जिससे आप रेडियो और ब्लूटूथ के बीच में स्विच कर सकते हैं। उसके नीचे हमको यहाँ पर
दिख जाएगा एक और बटन, जिससे आप जो आपका ट्रैक होगा वो आप आगे पीछे कर सकते हैं। उसके बाद आपको वॉल्यूम अप और डाउन की जो बटन है वो भी आपको सीधा देखने को मिल जाएगी। नीचे की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा ऑक्स का जो आपको पोर्ट देखने को मिल जाएगा, उसके बाजू में आपको यूएसबी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप अपने हेडफोन को चार्ज करेंगे। और फिर यहाँ पर आपको माइक्रो एसडी कार्ड भी आप लगा सकते हैं इस ईयरफोन में। राइट की साइड जो आपका राइट ईयर का है वहाँ पर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, कोई भी फंक्शन की बटन्स आपको देखने को नहीं मिलेंगी। जो भी चीज़ें हैं सब लेफ्ट में। ऊपर से बिल्कुल ब्लैक है, यहाँ पर आईबल की ब्लेंडिंग है, माफ़ कीजिएगा आईबल की ब्रांडिंग है दोनों ही साइड में। ग्लॉसी ब्लैक कलर में काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर इस हेडफोन जो है आपको देगा और काफ़ी आसान है इसको यूज़ करना। जैसे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा ऑन और ऑफ की बटन। तो जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा करीबन 2 से 3 सेकंड बाद जो है अपने आप यहाँ पर जो है ये ब्लिंक होगा, उसके बाद यहाँ पे ब्लू लाइट आ जाएगी। तो इसका मतलब है कि ये कनेक्टेड, जैसे आप देख सकते हैं ब्लू लाइट जो ब्लिंक नहीं कर रही है, इसका मतलब ये कनेक्ट है। यह भी मेरे फिलहाल मेरे फ़ोन के ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट है, क्योंकि काफ़ी आसानी से काफ़ी ईजिली कनेक्ट हो जाता है। अब अगर मैं इसको डिस्कनेक्ट करता हूँ अपने मोबाइल फ़ोन से, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये डिस्कनेक्ट हो चुका है। आप जैसे ही इसको जो है मतलब कनेक्ट करेंगे अपने फ़ोन के साथ, तो फिर ये वर्क करना शुरू हो जाएगा और रिदमिक एलईडी लाइट्स भी ऑन हो जाएंगी। तो कुछ इस तरीके का आपको हेडफोन देखने को मिलता है। काफ़ी प्रीमियम लुक है। लुकिंग वाइज मैं अगर आपको इसको स्टार देना होगा तो 5 आउट ऑफ 5 स्टार दूंगा। काफ़ी अच्छा लुक है यहाँ पर इस हेडफोन्स का। यहाँ पर रिदमिक एलईडी लाइट्स भी आपको देखने को मिल जाएगी, जो काफ़ी अच्छा है, जो इसके लुक को इन्हेंस कर देती है। आपको यहाँ पर जो है इसका अगर मैं बात करूँ इसकी बैकग्राउंड नॉइस, माफ़ कीजिएगा मतलब जो इसकी बाहर की नॉइस होती है वो भी काफ़ी कम आपको सुनाई देगी एक बारी अगर आप जो है इसको आप पोटेंट कर लेंगे अपने ईयर्स में। ईयर कप काफ़ी सॉफ्ट हैं, काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने हेड की मूवमेंट कर रहा हूँ तो भी यहाँ पर जो है कुछ भी असर नहीं हो रहा है। तो काफ़ी अच्छे हेडफोन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आप इसको यूज़ कर सकते हैं जिमिंग वगैरह में भी। तो कुछ इस तरह आपको हेडसेट देखने को मिलेंगे। सो गाइस मैं बात कर लेता हूँ इन हेडफोन्स की साउंड क्वालिटी की। तो मैं इस हेडफोन को काफ़ी समय से यूज़ कर रहा था और यहाँ पर मुझे इसकी साउंड क्वालिटी अबव माई एक्सपेक्टेशंस लगी। बिकॉज यहाँ पर जितना मैंने इस हेडफोन से एक्सपेक्ट किया था ये उससे लाख गुना ज़्यादा अच्छे परफॉर्म किए। बिकॉज यहाँ पर जितनी भी इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी बैलेंस्ड है। इसका बेस, इसका ट्रेबल बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड आ रहा है। मतलब कोई भी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा तेज़ और बहुत ज़्यादा कम सुनाई नहीं देने वाली है। काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी मुझे इन हेडफोन्स की लगी। काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करते हैं, ईजी टू कनेक्ट हैं। साथ ही में जैसे कि मैंने कहा साउंड क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है ही, लेकिन यहाँ पर मैंने इसकी एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम नोटिस की कि अगर आप इन हेडफोन्स को मतलब करीबन 40 से 50 मिनट तक लगातार लगाए रखेंगे तो फिर यहाँ पर आपके जो ईयर्स हैं वो पेन करना शुरू कर जाएंगे। तो यहाँ पर ये बस एक ऐसी एक लौती चीज़ है जो यहाँ पर इस हेडफोन में मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। बिकॉज अगर यहाँ पर आप कोई ऐसे म्यूज़िक लिसनर हैं जो करीबन 1 से 1.5 घंटे तक लगातार म्यूज़िक लिसन करते रहते हैं, तो यहाँ पर ये हेडफोन आपके तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। बिकॉज यहाँ पर अगर आप इसको लगातार लगा कर रखेंगे कम से कम 40 से 50 मिनट तक, तो फिर आपको जो ईयर्स हैं, जो आउटर ईयर है, वो यहाँ पर पेन करना शुरू कर जाएगा। तो यहाँ पर बस यही मुझे एक इसकी प्रॉब्लम लगी। बाकी यहाँ पर जो है इसका लुक तो बहुत अच्छा है ही, साथ ही में इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और अगर आप इसको इसकी साउंड क्वालिटी के लिए ख़रीदते हैं तो फिर आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करेंगे इन हेडफोन्स को खरीदने के बाद। बस यही इसकी एक दिक्कत थी यहाँ पर, एक रोती कि यहाँ पर थोड़ा सा जो है आपके ईयर में पेन हो सकता है अगर आप इसको लॉन्ग टाइम के लिए लगातार यूज़ कर रहे हैं। तो बाकी हेडफोन काफ़ी अच्छे हैं और अगर आप इसको चाहे तो खरीद सकते हैं। इसकी जो बेस्ट बैंक लिंक होगी वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। और मेरे ख्याल से तो शायद आप इसको खरीद सकते हैं। बिकॉज अगर आप ऐसे म्यूज़िक लिसनर नहीं हैं जो यूजुअली काफ़ी लंबे समय तक लगातार 1 से 1.5 घंटा जो अपने हेडफोन्स लगाए रखते हैं, तो शायद अगर आप वैसे तो आपके तो ये नहीं है। लेकिन अगर आप यूजुअली मतलब आधे घंटे तक म्यूज़िक लिसन करते हैं मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक बार में, तो ये हेडफोन काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। बिकॉज लुक वाइज भी अच्छे हैं, साउंड क्वालिटी भी अच्छी है। तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। कुछ लोग के लिए हैं, कुछ लोग के लिए नहीं है। मैंने तो इसका अपने हिसाब से ओपिनियन दे दिया कि मुझे ये हेडफोन्स कैसे लगे। तो यहाँ पर यही था। ये वीडियो पसंद आया हो तो फिर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही में अगर आपको कोई भी सजेशन, ओपिनियन या फिर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही में आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि वो भी इन हेडफोन्स के बारे में जान सकें। साथ ही में अगर उनको खरीदना होगा ये कोई ब्लूटूथ हेडसेट तो फिर वो इसको भी कंसिडर कर सकें। और अगर आप न्यू हैं और आपको लगा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव और अच्छा हो तो फिर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ही मत जाइएगा। सो टिल देन, बाय गाइस एंड कीप वॉचिंग टेकपाल।